जी अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप लोग? आई होप आप सब ठीक ठाक होंगे जी। तो मेरा आज का व्लॉग वीकली मील प्रिपरेशन के मतलब है। अच्छा जी, मैं अपनी वेजिटेबल्स जो हैं वो वीकली कैसे से प्रेप करके रखती हूँ। तो ये जी प्रेप करने के मेरे हैं 3 तरीके। कुछ जी मेरी कुछ फ्रीज़र प्रिपरेशन होती है, कुछ फ्रिज, और कुछ जी मैं कुछ कुक करके रखती हूँ। तो बस जी फर्स्ट ऑफ ऑल ये जी मैं कल ढेर सारी वेजिटेबल्स जो है वो बाय करके लाई थी मार्केट से। आज बस अर्ली मॉर्निंग की ब्रेकफास्ट के बाद जी फिर मैंने ये जो है जब सप्लाई का पानी आया तो ये जो होती है ना पत्तों वाली सब्जियां वगैरह, तो इनको काफ़ी इनके लिए जो है ना वाश करने के लिए खुला पानी चाहिए होता है। तो बस जब ये सप्लाई का पानी आया तो मैंने ये अच्छे से साफ़ करके रखी हुई थी। बस इनको वाश किया 3-4 पानियों से, और उसके बाद जी के मैंने 1 कप पे जो है वो पानी का डाला। और जब इसमें उबाल आया तो ये पालक जी मैंने बगैर कट किए हुए यानी डंडियों समेत ही मैंने इसमें शामिल कर दी। और अब साथ जो हरे धनिया की जो डंडियाँ थी वो भी मैंने इसमें कट करके डाल दी, और जो पत्तियाँ थी वो मैंने अलग रख ली। और इसी तरह जो स्प्रिंग आनियन था वो भी मैंने इसमें थोड़ा सा डाला। बस डाल के तो अब ये जी मैं बॉईल कर लूँगी। साथ जी अब ये जो स्प्रिंग आनियन है इसका वाइट वाला पार्ट में अलग करके कट कर लूँगी, और जो ग्रीन वाला पार्ट है वो अलग कट कर लूँगी। इधर भिंडी भी मैंने अच्छे से वाश करके उसको ड्राई होने के लिए रखा है, ये भी मैंने आज कुक करनी है। और साथ जी जो हम ये हरा धनिया है ये भी मैंने हांडियों में डालने के लिए जो पत्तियां हैं वो बारीक कट कर लेनी हैं। इधर जी अब ये जो शलजम थे ये खैर मैंने आज कुक नहीं करने, पीस जो थे वो मैंने बच्चों से निकलवा लिए थे। इसी तरह जो कैरेट थी वो मैंने जो कद्दूकश कर ली थी। और अब ये जी पालक जो थी वो जी हो गई थी बॉयल। अब इसको मैंने करना है ग्रैंड। तो बस जो ग्रैंड करने वाली होती है ना ये पालक साग वगैरह, तो ये फिर मैं कट नहीं करती। तो इसको मैं इसी तरह बॉयल थोड़ा सा बॉयल करके बस इसको मैं ग्रैंड कर लेती हूँ। बस ये अब ये भिंडी वगैरह स्प्रिंग आनियन वाइट ग्रीन पार्ट मैंने अलग अलग कट कर लिया था। इसी तरह सब्ज़ धनिया जो था उसकी पत्तियां मैंने हांडियों में डालने के लिए वो बारीक कट करके रख ली थी। इधर जी मैं अपने लिए जो है वो बना रही थी मेथी आलू, जो कि मुझे बहुत पसंद है। और ये जी बस मैंने मसाला बनाया, इसके अंदर मैंने बारीक कट की हुई जो मेथी थी वो डाली। अब इसका पानी ड्राई हो रहा था, मैंने इसमें पोटैटो कट करके डाल दिए हैं। बस इधर हमारी आलू मेथी रेडी हो रही है। साथ जो टमाटो थे वो मैंने अच्छे से वाश करके जो सॉफ्ट वाले थे वो अलग कर लिए, जो हार्ड वाले थे वो अलग कर लिए। सॉफ्ट वाले जी मैंने अलग करके उनको कट करके उसमें जी थोड़ा सा पानी डाल के जूसर में, और ये जो मैंने पेस्ट रेडी कर ली थी, एक बॉक्स रेडी कर लिया था, और ये कुछ जिप लॉक बैग में कुछ डाल दी थी। बस ये फ्रीज़ होने के बाद जी इनको क्यूब्स की शक्ल में मैंने कट करके इनको रखना है फ्रीज़र में। इधर जो हार्ड वाले टमाटो थे ये जी मैंने नीचे फ्रिज में रखने हैं। अब जी ये बाकी की वेजिटेबल्स जैसे ये कुकुम्बर वगैरह है ये जी फ्रिज में रखना है, फ्रिज के जो बॉक्स वगैरह हैं उनमें डाल के। इसी तरह ये जी टिंडे जो है ना कि मैं 3.5 kg लाई थी, हाफ के मैंने अभी जो है ना वाश करके उनको कट कर लिया है। अब मैंने जो है ना चिकन जो टिंडे जो हैं वो बनाने हैं, और हाफ kg मैंने इस तरह से इनको रख दिया है। इसी तरह ये बाकी की जो वेजिटेबल्स बंद गोभी वगैरह थी ये भी मैंने जो फ्रिज के जो कंटेनर्स वगैरह जो बॉक्स वगैरह थे उनमें डाल के इसको मैंने फ्रिज में रख दिया। बस जी ये मैंने आज 1 बजे ज़ोहर की नमाज़ पा ली थी, और ये अजलान साहब आए हुए थे, और ये जी दौड़ दौड़ के जनमाज़ पे चढ़ रही थी कि मैंने जनमाज़ पे ही खेलना है। बस जी उसके बाद मेरी साथ ही भांजी आ गई थी, उसकी आज कुछ तबीयत ठीक नहीं थी, वो जल्दी आ गई थी। और ये जी वो पिज़्ज़ा लाई थी, बस ये थोड़ा सा उसने खुद लिया था, बाकी का उसने बोला कि खाला ये बच्चों को जो है वो कट करके दें। बस ये फिर जी बच्चों का काम कुछ थोड़ा हो गया था, क्योंकि मेरा अभी काफ़ी सारा काम जो है ना वो वेजिटेबल्स समेटने वाला पड़ा हुआ था। बस जी ये भी बच्चों को कट करके दिया, और साथ जी मैंने फ्रूट चाट भी बना दी थी, क्योंकि बच्चे जी स्कूल से आ गए थे वापस, और बच्चों ने जी मचाना था शोर, क्योंकि पिज़्ज़े से जी उनका काम जो है वो चलने वाला नहीं था। बस जी ये जी फिर मैंने साथ फ्रूट चाट बना दी, और बना के देने के बाद जी फिर मैंने अपना काम को दोबारा से जो है वो स्टार्ट किया। बस ये आज मैं लास्ट ये बनाने जा रही थी मसालेदार भिंडी, जिसके लिए जी ये 3 मीडियम साइज़ की ऑनियन कट करके इनको फ्लेम ऑन करके मैंने रखा चूल्हे पे। इधर साथ जी जो पालक थी वो हो गई थी ठंडी। बस अब ये जी मैंने इसको कर लिया था ग्रैंड। अच्छा जी ग्रैंड करके ये आफ्टर 3 डेज़ जी मैंने ये नेक पालक जो है वो बनानी थी। अच्छा जी मैं इस तरह से जो है ना अपनी वीकली जो है ना वो पहले मील प्लानिंग करती हूँ, लिस्ट बनाती हूँ, फिर उसी हिसाब से चीज़ें आती हैं, फिर जी एक दिन इस तरह से लगा के फिर मैं वो सब चीज़ें रेडी करती हूँ। बस कुछ जो है ना प्रेप करके जो फ्रिज में रखने वाली होती हैं वो फ्रिज में रखती हूँ, और जो फ्रीज़र में रखने वाली होती हैं वो फ्रीज़र में रखती हूँ।
और जो कुक करने वाली होती हैं उनको कुक करती हूँ। अब ये जी अनियन मुझे लाइट सा कलर आया तो 3 बड़ी साइज़ के जो टमाटो थे वो मैंने फ्रीज हुए इसमें कट करके डाले हैं। और साथ ही जी स्पाइसेस में 1 स्पून रेड चिली पाउडर डाला, 1 स्पून जी टर्मरिक डाली है और 1.5 स्पून जी इसमें मैंने सॉल्ट डाला। डाल के इसको अच्छे से मिक्स किया और मिक्स करने के बाद जब ये हमारा मसाला अच्छे से रेडी हो गया तो मैंने इसमें डाली 4 to 5 जो है ग्रीन चिलीज़ छोटी साइज़ की और साथ ही ये कटी हुई भिंडी इसमें शामिल कर दी। और शामिल करने के बाद इस चीज़ को अच्छे से मिक्स किया मसाले के अंदर और उसके बाद जी फिर इसको लो फ्लेम करके बिल्कुल इसको लगाया 5 to 6 मिनट का दम। तो 5 to 6 मिनट के बाद जी ये हमारी भिंडी थी मसालेदार भिंडी रेडी। और बस ये लास्ट में जी बारीक कटा हुआ इसमें धनिया डाल दिया। अब जी नेक्स्ट चिकन टिंडे के लिए 2 मीडियम साइज़ की अनियन कट करके उनको फ्लेम ऑन करके रखा। और ऑयल जो है वो आप कम ज़्यादा हस्बी पसंद ले सकते हैं। अब ये जी टिंडे इस तरह से वाश करके इस तरह से कट किए हैं और ये फ्रीज़ हुए 6 to 7 टमाटो हैं। और इनके छिलका उतारने का आसान तरीका ये है कि 1 मिनट के लिए आप इनको पानी में डिप कर करके रखें। उसके बाद जी आप हाथों से इस तरह से मसल के इनका छिलका उतार लें। अब ये जी जो हमारी अनियन थी जस्ट लाइट जब सॉफ्ट हुई तो इसमें जी मैंने 1.5 स्पून लहसुन अदरक की पेस्ट डाली है जो कि ये भी फ्रीज हुई थी। और बस इसकी जस्ट स्मेल ख़त्म करने के बाद फिर मैंने ये कटे हुए जो टमाटो थे फ्रीज हुए ये इसमें शामिल कर दिए। और साथ ही 3 to 4 जो ग्रीन चिलीज थी वो भी मैंने डाल दी। और साथ ही स्पाइसेस में 1 स्पून टर्मरिक डाली, 1 स्पून रेड चिली पाउडर डाला, 2 स्पून सॉल्ट डाल के इसको अच्छे से मिक्स करने के बाद जी 2 मिनट के लिए इसको लगाया दम। बस जी मसाला हमने फुल कुक नहीं करना, हाफ का कुक करने के बाद जी हमने इसमें डाल देना है अपना चिकन। बस चिकन डाल के फिर इसको ओपनली 4 to 5 मिनट के लिए हमने इसको कुक करना है। और कुक करने के बाद जी जब हमारा कलर प्यारा सा कलर आ जाए चिकन के अंदर तो फिर जी हमने जो कटे हुए टीडे हैं वो इसमें शामिल कर देने हैं। बस जी टीडे शामिल करके फिर हमने इसको फुल फ्लेम पे रखना है और फिर हमने इसको 6 to 7 मिनट के लिए ओपनली इसकी जो है वो भुनाई करनी है। बस जी टिंडू का पानी ड्राई करने के बाद फिर मैंने लो फ्लेम करके 3 to 4 मिनट का इसको लगाया दम। और बस जी अब ये हमारे मज़ेदार से चिकन टिंडे थे रेडी। बस लास्ट में मैंने ये सब्ज़ धनिया बारीक कटा हुआ डाल के और साथ जी तंदूर के साथ रोटियां लगा ली थी। तो बस जी ये जो मैंने आज की जो ये चीज़ें कुक की हैं 3 जो है वो मैंने रेसिपीज़ बनाई हैं और ये जी मेरी 4 डेज़ ये चल जाएंगी। बीच में एक आधी दफ़ा दाल चावल या कुछ इस तरह की चीज़ें बना लूँगी। तो कुछ चीज़ें जो है वो आप देख सकते हैं जो मेरी मैंने फ्रिज या जो फ्रीज़र प्रिपरेशन की है वो 3 डेज़ मेरी वो चल जाएंगी। अब जैसे ये टमाटो मैंने आपको दिखाए जो कि मेरे फ्रीज हुए पड़े थे। और अगर बाज़ दफ़ा आपके पास टाइम नहीं होता पेस्ट बनाने का तो आप इस तरह से टमाटो जो है वो फ्रीज़ भी कर सकते हैं। उनको जो है ना आपने ईज़िली इस तरह से आप उनका छिलका रिमूव करके तो उनको कूनी डंडे से कूट के भी उनका मसाला बना सकते हैं। आप उनको हांडीज़ वगैरह में इस्तेमाल कर सकते हैं और अब उनको कट करके भी इस्तेमाल कर सकते हैं। बस जी ये था शाम का टाइम और हमारे कुछ गेस्ट आ गए थे। बस जी ये मैंने शामी जो है वो फ्राई किए, साथ चाय बना ली थी, बस ये उनको सर्व की। तो ये था जी मेरा आज का व्लॉग। आपको कैसा लगा कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। चैनल को कीजिएगा सब्सक्राइब और अपनी दुआओं में याद रखिएगा। इंशाल्लाह नेक्स्ट व्लॉग में मिलती हूँ, तब तक के लिए अल्लाह निगहबान।